नमस्कार, मैं डॉक्टर कमलकांत शर्मा और आज का विषय है कि क्या सर्दी जुकाम खांसी में भाप लाभदायक है, यदि ली जाए तो किस प्रकार से ली जानी चाहिए। ये सर्वविदित है कि सर्दी जुकाम खांसी में गले में या नाक में स्वेलिंग है और उसमें स्वेलिंग आने से पानी की मात्रा थोड़ी सी बढ़ी हुई है, कंजेशन है, थोड़ी सी रुकावट है, सांस ठीक प्रकार से नहीं आ रहा है, उस सांस को हमें खोलना होता है। उसके लिए कोई भी किसी प्रकार की उष्ण द्रव्य या उष्णता वाली चीज़ें हमारे लिए फ़ायदेमंद है। ऐसी स्थिति में यदि आप छोटा सा प्रयोग करें, मान लीजिए तो आप थोड़ा सा विक्स को गर्म पानी में डालिए और मुंह से सांस लेकर के नाक से निकाल दीजिए, तो उससे आपका ये कंजेशन थोड़ा सा ठीक होगा, थोड़ा सा आपको राहत मिलेगी। इसी प्रकार से अजवाइन का जो गर्म पानी में अजवाइन डालिए, उसमें जो स्टीम निकलती है उस अजवाइन को भी मुंह से लेकर के नाक से आप निकाल दीजिए। इस प्रकार से इसका प्रयोग करेंगे। इसी तरह से यदि आप काढ़ा बनाइए 10 मूल का, उस काढ़े को आप मुंह से सांस लीजिए, खींचिए और नाक में से उसको निकाल दीजिए, तो कंजेशन इससे ठीक होता है। तो भाप से या कुछ भी नहीं मिले मान लीजिए तो एक लौंग डाल दीजिए, मुलेठी डाल दीजिए, वासा के पत्ते डाल दीजिए और कुछ भी नहीं तो केवल सिंपल पानी से भाप लेते हैं तो उससे भी आपका कंजेशन ठीक होता है। ये फायदेमंद है।